हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। होप सब आप लोग बढ़िया होंगे और मस्त होंगे। और इतना लेट से आने के लिए वीडियो सॉरी। और आप सब लोग बता दें, हम इस बाइक NS125 में हम लोग पीछे डिस्क ब्रेक इंस्टॉल करने वाले हैं। डिस्क ब्रेक है वो, और इसको हम लोग यहाँ पर बैक में इंस्टॉल करने वाले हैं। और जो लोग चैनल पे न्यू है, लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन ऑन भी कर दे ताकि आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आपके पास बहुत जल्द पहुँचा। देख सकते हैं हम डिस्प्ले ये हम इंस्टॉल कराने वाले हैं इसमें NS125 में। देख सकते हैं यहाँ पर NS125 है, BS6 मॉडल 2024। और चलिए आप सब लोग दिखाते हैं क्या क्या करना पड़। बने रहे ब्लॉग पर, और जो लोग चैनल पे लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दे। देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं कुछ ऐसा गैरेज में। और इसको हम लोग इसको रिमूव करने वाले, इसको कटा के इक्वल में करने वाले इसको, तब थोड़ा अच्छा फिटिंग होगा। और देखते हैं कैसा कुछ होता है और आप सब लोग को भी दिखाते हैं। चलिए बने रहे ब्लॉग पर। देख सकते हैं हम लोग ग्राइंडर से उसको पहले साफ करना पड़ेगा। देख सकते हैं कुछ इस तरह से रिमूव कर दिए उसको। अब इसको होल कराना है और देखते हैं कैसा कुछ होता है, और आप सब लोगों को भी दिखाते हैं। तो मेजरमेंट पर A few moments later, 2000 years. क्या करना पड़ेगा उतना ना। देख सकते हैं कुछ इस तरह लुक आएगा इससे। और हम लोग सोच रहे हैं इसमें जो ये है, इसमें हम लोग इसको ड्रिल करा के इसमें होल करके, उसके बाद इसमें नट केस के उसके बाद लगाएंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। देख सकते हैं। और नट बोल्ट वाला थोड़ा ठीक नहीं रहता है, कुछ अच्छा नहीं दिखता है। इसी के चलते हम लोग इसमें ड्रिल करा के होल करा के इसमें भी और उसमें भी तब फिटिंग करेंगे। और कैसा लुक आता है आप सब लोग को भी दिखाते हैं। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। बता दे रहे NS125 है, BS6 मॉडल 2024। और कुछ अभी ऐसा लुक आ रहा है। और दोनों पेट्रोल डिस्क से, पेट्रोल डिस्क में कैसा लुक आता है आप सब लोग दिखा रहे हैं। वीडियो बना रहे हैं, यूट्यूब में डालेंगे जी, यूट्यूब में डालेंगे, इसीलिए वीडियो बना रहे हैं। आपको मत सिखा, चल। हम लोग इसमें ऐसा फिटिंग कराने चाह रहे हैं जो आगे कुछ दिक्कत नहीं हो, कुछ प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। इसीलिए हम लोग सोच रहे हैं इसको डायरेक्ट फिट भी करा दें। देख सकते हैं गैरेज में आ चुके हैं, और गैरेज के बाद इसको हम लोग टायर रिमूव करने वाले हैं। कहाँ फिट हो यार, तो बड़ा हो गलो जी, तो खेला हो गलो। सब तरह से बराबर।
जोड़ रहा देख सकते हैं हम लोग इसमें कुछ एक्स्ट्रा लगा के प्लेट, उसके बाद इसमें होल्डिंग किए हैं। हाँ पता है। अब इसको ग्राइंडर से पूरा साफ करके पूरा इकोन में ला के उसके बाद वहाँ पर छेद करेंगे, उसके बाद कुछ होगा इसमें। ओह देख सकते हैं। अब उसको हम लोग ग्राइंडर से साफ करेंगे। थोड़ा यहाँ पर दिक्कत हो गया, इसको अब फिर से रिमूव करना पड़ेगा। हम लोग इसको फिटिंग करवा चुके हैं, पूरा हॉल सिर्फ इसमें बचा हुआ है, इसमें और रिंग में। फिर करवा के आप सब लोग को लुक दिखाते हैं और देख सकते हैं कुछ ऐसा फिनिशिंग आएगा पूरा, और देखते हैं कैसा लुक आता है। और आप सब लोग को भी दिखाते हैं, देख सकते हैं कुछ ऐसा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है हम लोग को। अब इसमें सिर्फ ड्रिल कराना है इसमें और रिंग में बस, उसके बाद नट बोल्ट कसना, उसके बाद देखते हैं कैसा कुछ होता है। चलिए बने रहे ब्लॉग पर, और जो लोग चैनल पे न्यू हैं लाइक कमेंट सब्सक्राइब कर दें। देख सकते हैं कुछ ऐसा फिटिंग हम लोग करवा दिए हैं इसमें, और कभी नहीं खुलेगा, ना कुछ होगा, ना कुछ दिक्कत भी आएगा इसमें। सिर्फ इसमें देख सकते हैं हेड भी खप सकता है, ये से करना पड़ेगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर एडजस्ट करके उसके बाद देखते हैं कैसा आता है, और अभी जाके इसको सेट करते हैं क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, देखते हैं। और देख सकते हैं कुछ ऐसा लुक आ रहा है, आप सब लोग दिखा रहे हैं पूरा खतरनाक लुक देख सकते हैं। ये NS 125 रिंग में इंस्टॉल किया गया।
कुछ ऐसा लुक आ रहा है, देख सकते हैं पूरा बल्कि लुक। और इसको देखते हैं कैसा टायर में फिट होता है, क्या लुक आता है, देख सकते हैं कुछ ऐसा लुक। देख सकते हैं डिस्क ब्रेक लगने के बाद चाबी हमारे पास क्या कर रहे, गाड़ी बना लगे। देख सकते हैं लगने के बाद डिस्क ब्रेक कुछ ऐसा लुक आ रहा है। और देख सकते हैं